हे गाइस, वेलकम बैक टू योर ऑन चैनल प्रियंका द फार्मासिस्ट। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ कि बच्चों को कोल्ड या कफ में क्या खाना खिलाया जाना चाहिए। क्योंकि फ्रेंड्स आजकल विंटर्स का सीज़न है और बच्चों को हर दिन कोल्ड कफ तो होना तो बहुत ही कॉमन सी बात है। इवन वियान को भी जो है क्रच में आजकल बहुत ज़्यादा कोल्ड कफ जो है वो बाकी फ्रेंड से लेकर के आता है। लेकिन ऐसे में मैं ये ज़रूर ध्यान रखती हूँ कि खाने को उसको ऐसी क्या चीज़ दी जाए जो उसके कोल्ड कफ को बढ़ावा ना दे। साथ ही साथ कुछ ऐसी चीज़ें मैं उसको खिलाती हूँ जो कोल्ड कफ को रोकने में या उसको किल करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको इसी बारे में बताऊंगी कि क्या चीज़ें बच्चों को कोल्ड कफ में खिलानी चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, शुरुआत करते हैं कि क्या चीज़ें बच्चों को खिलानी चाहिए। सबसे पहले नंबर पे आता है कर्ड राइस। बच्चों को अगर कोल्ड कफ हो तो बच्चों को आप कर्ड राइस बना करके खिला सकते हैं, जिसको हम दही भात भी कहते हैं। तो फ्रेंड्स, आप लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ही जल्दी मेरे चैनल पे आने वाली है या अभी तक आ भी गई होगी। तो फ्रेंड्स, दही भात जो है या जिनको कर्ड राइस भी कहते हैं वो आप अपने बच्चों को बना करके खिला सकते हैं। कर्ड राइस बनाने के लिए आप ये ज़रूर ध्यान रखें कि वो बहुत ही ज़्यादा ठंडा नहीं होना चाहिए, रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए और दही जो आप उसके अंदर इस्तेमाल करें वो खट्टा नहीं होना चाहिए। क्योंकि दही चावल के अंदर जो है स्टार्च होता है और वो बच्चे को एनर्जी देता है, जिसकी वजह से बच्चे के कोल्ड कफ में जो है कंजेशन है जो उसके अंदर भी उसको आराम मिलता है। राइट। तो सबसे पहले आप अपने बच्चों को दही भात यानी कि कर्ड राइस खिला सकते हैं। नंबर 2, ब्रेस्ट मिल्क। जिनके बच्चे 6 महीने से छोटे हैं या 1 साल से छोटे हैं वो माएँ ज़रूर कोशिश करें कि बच्चों को हर हाल में ब्रेस्ट मिल्क पिलाया जाए। ब्रेस्ट मिल्क के अंदर पाए जाने वाले तत्व जो होते हैं वो बच्चों की इम्यूनिटी को नेक्स्ट लेवल पे बढ़ाते हैं। यानी कि अगर आपका बच्चा छोटा है तो हर रोज़ उसको ब्रेस्ट मिल्क ज़रूर पिलाइए। चाहे आपने उसको डाइट खिलाना शुरू कर दिया हो, लेकिन उसकी इम्यूनिटी बनाए रखने के लिए, कोल्ड कफ को दूर रखने के लिए 1 साल तक रेगुलरली अपने बच्चों को ब्रेस्ट फीड ज़रूर कराएं। अगर थोड़ा भी आता है तो भी अपने बच्चों को ब्रेस्ट फीड ज़रूर कराएं। राइट। नंबर 3 आता है हमारा टमेटो सूप। टमेटोज के अंदर रिच इन ऑक्सीडेंट्स, खूब भर के जो हैं एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कोल्ड कफ को फैलाने वाले इन्फेक्शंस को, बैक्टीरियाज को किल करते हैं और बच्चे के अंदर जो है एक बीमारियों से लड़ने की ताकत पैदा करते हैं। तो इसीलिए सर्दियों का सीजन है, इवनिंग स्नैक में बढ़िया सा बच्चों को खट्टा मीठा एक टमेटो सूप बना करके पिलाएं और कोल्ड कफ हो तो ज़रूर 2-3 दिन कॉन्टिन्यूटी में पिलाएं। नंबर 4 आता है हमारा साबूदाना की खिचड़ी। साबूदाना की खिचड़ी जो होती है वो बच्चों के लिए बहुत ही सेहतमंद होती है। साबूदाने के अंदर भी स्टार्च पाया जाता है जो बच्चे को इंस्टेंट एनर्जी देता है। साथ ही साथ बच्चे की जो छाती में कफ जमा होता है या जो कंजेशन होता है उसमें बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। आप चाहें तो बच्चे को डिनर में साबूदाने की खिचड़ी, साथ में उसके बीच में थोड़ी सी सब्जियां डाल करके बच्चे को ये खिला सकते हैं, जो बच्चे को कोल्ड कफ से लड़ने में बहुत ही ज़्यादा ताकत प्रदान करता है। नंबर 6 आता है पोमेग्रेनेट जूस यानी कि अनार का जूस। अनार भी बच्चों के अंदर कोल्ड कफ से लड़ने में बहुत मददगार होता है, क्योंकि अनार के अंदर कुछ ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो कोल्ड कफ के बैक्टीरियाज को किल करते हैं, कीटाणुओं को मारते हैं, इन्फेक्शन से बच्चों की रक्षा करते हैं। आप चाहें तो उसके अंदर थोड़ी सी काली मिर्च और थोड़ा सा जिंजर का जूस मिला करके बच्चे को दे सकते हैं। अनार का जूस एक ऐसी चीज़ है जो आप 6 महीने से बड़े बच्चों को भी दे सकते हैं। उसके बाद आता है नंबर 6, टर्मरिक मिल्क यानी कि हल्दी का दूध। देखिए, आप सब जानते होंगे हमारे बड़े बुजुर्ग जो कहते हैं कि बच्चों को हल्दी का दूध पिलाइए या अगर चोट लग जाए तो हल्दी का दूध पिलाइए, क्योंकि हल्दी के अंदर एंटीबायोटिक्स होते हैं जो किसी भी तरीके के इन्फेक्शन को लड़ने में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। राइट। तो जब भी बच्चों को कोल्ड कफ हो, हर रोज़ बच्चे को आप 1 गिलास दूध के अंदर 1 छोटी चम्मच हल्दी की मिला करके अच्छे से उसको वार्म और ल्यूक वार्म मिल्क अपने बच्चे को दें। बच्चे का कोल्ड कफ बिल्कुल दूर रहेगा। उसके बाद नंबर 7 आता है तुलसी वाटर। तुलसी जो है एक एंटीबैक्टीरियल होता है जो बच्चे के शरीर के अंदर से टॉक्सिन्स को बाहर निकालता है, बैक्टीरिया को किल करता है और इन्फेक्शन से लड़ने में बच्चों की मदद करता है।
1 गिलास पानी के अंदर कुछ तुलसी के लीव्स को तोड़ के बॉईल करें, अच्छे से लीव्स को क्रश करके उसको बॉईल करें और फिर उस पानी को स्ट्रेन करके फिर अपने बच्चों को दें। राइट, मैं डेली अपने वियान को वाटर बॉटल के अंदर, स्कूल की जो वाटर बॉटल होती है उसके अंदर तुलसी का वाटर ज़रूर देती हूँ, ताकि कोल्ड कफ से उसको नेचुरल लड़ने की ताकत कॉन्टिन्यूअस मिलती रहे। तो उसके बाद आता है तुलसी वाटर। नेक्स्ट आता है 9 नंबर पे हमारा अजवाइन वाटर, विच इज़ ऑल्सो वेरी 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 इंपॉर्टेंट। आप सब जानते होंगे अजवाइन को अगर गुड़ के साथ लिया जाए तो वो बच्चों के कोल्ड कफ और कंजेशन में बहुत ही मदद करता है। लेकिन अगर छोटे बच्चे हैं, च्यू नहीं कर पाते हैं, तो आप बच्चों को सेम 1 ग्लास वाटर के अंदर 1 टीस्पून अजवाइन को बॉयल करके फिर उस पानी को छान करके बच्चे को पीने को दें। थोड़ी थोड़ी मात्रा में 2-2, 3-3 चम्मच आप बच्चे को दिन में कई बार दे सकते हैं। अजवाइन वाटर से भी बच्चे की छाती में जो कफ जमा होता है वो रिलीफ हो जाता है और बच्चे को कोल्ड कफ में बहुत ही ज़्यादा मदद मिलती है। तो फ्रेंड्स, ये कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आपको अपने बच्चों को कोल्ड कफ में देनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, आई होप कि आपको आज की वीडियो में अच्छे से प्रॉपर इन्फॉर्मेशन मिली होगी। अगर अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, मेरी वीडियो को लाइक जरूर करें और प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करते रहें ताकि बाकी मदर्स भी इस वीडियो से हेल्प ले सकें। So this is Priyanka signing off right now. You don't forget to subscribe my channel. I would like to see you back in my next video. Bye bye.